गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं vivo का फोन। चलो अनबॉक्सिंग करना स्टार्ट करते हैं। पहले तो ये सब पढ़ लेते हैं। इधर पे लिखा है 32 GB, इसका मतलब इस पे 32 GB नेट है। अभी इधर पे तो लिखा है नेट चेकर नेटवर्क GSM वैमडिया मेड इन इंडिया। ये देखो, आप देखो मेड इन इंडिया लिखा है। मेड इन इंडिया, मेड इन इंडिया। देखो जब भी मेड इन इंडिया लिखा था। चलो अभी इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले तो इसको मैं खोल लूँगी इससे। इधर पे हम MPL खेल सकते हैं। ये देखो vivo MPL। चलो इसको भी खोलते हैं। ये पूरा रियल है, ये कोई फेक वेक नहीं है। ये देखो vivo का है, कोई फेक वेक नहीं दिखा रही हूँ मैं आपको, ये पूरा रियल है। मैं इसको खोलूंगी ऐसे पे। पीछे भी vivo लगा, vivo देखा। ये देखो आपको मैं इसको चिल्ला के दिखा रही हूँ। खुल गया, देखो देखो ये देखो। सॉरी ये क्या कर दिया मैंने। ये गेम्स इधर पे, ये देखो गेम्स है इधर पे। गेम्स से बहुत सारे गेम। हाँ आपको गेम दिखा रही हूँ मैं, ये ब्रेन आउट वाला, इसको ज़रूर खेलना घर पे। ब्रेन आउट, ब्रेन आउट। ये लेवल मैं सॉल्व नहीं कर सकती, ये लेवल मैं सॉल्व नहीं करने पा रही। आप इसको बताना कौन सा लेवल है। आप सॉल्व कर चुका है तो ज़रूर बताना मुझे। ये लेवल मैं सॉल्व नहीं कर पा रही, आप जानते हो तो ज़रूर बताना। बाय बाय।